बौना तो पैसे गिन रहा होता है, तभी वहाँ से चंपाबाई आ रही होती है, जिसे देखकर बौना तो जल्दी से पैसे को सोफा के नीचे छिपा देता है। तभी चंपाबाई आती है और सोफा की साफ सफाई करने लगती है, जिसे देखकर तो बौना डर जाता है और पैसे वाले सोफे पर जाकर बैठ जाता है। जिसके बाद तो चंपाबाई को दूसरे सोफे पर में भगा देता है, जिसके बाद पैसे और तकिए को चिपके से उठा लेता है, जिसे तो चंपाबाई देख लेती है। जिसके बाद तो बौना दब दब के जाता है और अपने पैसा को ओवन में छिपा देता है। इसके बाद तो चंपाबाई भी दौड़कर आ जाती है और पिज्जा लेकर उसी ओवन में डालकर पकाने लगती है, जिससे तो बौना का पोपट बन जाता है और दोनों बैठकर पिज्जा खाने लगते हैं। लेकिन बौना भी कम चालाक नहीं होता है कि वो पैसे को लेकर चालाकी से फ्रिज में छिपा देता है।